अरे साहब काम उम मिल जी कहाँ ही है? कहा भैया यूपी से हो क्या तुम? अरे हाँ साहब, हाँ यूपी से हैं। तुमका कैसे पता चला? तुम्हारे ओलिया से तुम्हारी बोली बात हम जान गए तुम यूपी वाले ही हो। अरे साहब वो सब छोड़ो, बस रेलवे हमरे लायक कोई काम दिवा दियो। हट हट, तुम यूपी वालों के लायक कोई काम नहीं है यहाँ पे। हमको यहाँ कट्टा उट्टा चलवाना क्या? अरे साहब काम दे दो यार साहब हम बहुत गरीब आदमी। हट तोरी माँ उससे एक पेट पीरा। यूपी वाले से चोरी करी हो तो रेल दिए जाइ हो।